नहीं निकाल पाएगा उसे मिलेगी पनिशमेंट। तो गाइस स्टार्ट करते हैं बेबो से। बेबो निकालो काऊ की आवाज। सब स्टार्ट होगा सबसे छोटे बच्चे से। बाबू काऊ की वो कैट की आवाज। म्याऊ म्याऊ। बाबू चिड़ियों की। तुम निकालो बेफोलो भैंस की आवाज। गाइस अब 2 बचे हैं बस। ये अब रिशु निकालेगा। लो इनकी आवाज शेर की।